दोस्तों इस टाइम मैं मौजूद हूँ दरिया रावी के किनारे के ऊपर। तो आप लोग देख रहे हैं पानी का बहाव पहले से कम है, लेकिन पानी की रफ्तार बहुत तेज है। तो आप सबसे ये गुजारिश है कि आने वाले वक्त में रावी के आसपास के इलाकों पे जमीन कभी भी ना खरीदें, क्योंकि ये दरिया की टेरिटरी है। दरिया ने अपनी जगह वापस लाजमी लेनी होती है जब भी उसने अपने नॉर्मल फ्लो में बहना होता है, चाहे वो इंडिया के जरिए बहे चाहे वो नेचुरली बहे। लेकिन आपको सबसे ये रिक्वेस्ट है कि आसपास के इलाकों में कभी भी जमीन ना खरीदें। आप देख रहे हैं लोग यहाँ पे अभी भी पिकनिक के लिए आए हुए हैं। तो ये सर एक नॉर्मल सिनेरियो है लाहौर का। रावी लाहौर की शान है। रावी है तो लाहौर है, लाहौर है तो रावी है। जज़ाकल्लाह।